एनिमल हो या इंसान, छिक तो सबको आती है। लेकिन क्या पता है एक स्नीज की स्पीड होती है 160 किलोमीटर पर आवर। जब तुम छिकते हो ना, तुम्हारा नाक लिटरली सुपर कार मोड पे चला जाता है। अगर तुमने अच्छू रोकने की कोशिश की तो प्रेशर से तुम्हारा ब्रेन भी खराब हो जाता है। इसलिए नेक्स्ट टाइम जब छिंको बस बोल देना, ब्रो दैट्स माय टर्बो बूस्ट। साइंस भी कहती है छीको विद प्राइड। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।